ये तो बहुत अच्छी लग रही है मुझे तो। ये तो मॉन्स्टर ट्रक है, इसके तो बड़े बड़े पहिए हैं। इसको मुझको दिखाओ मुझे ऊपर उठा के। ये तो बहुत अच्छी है। अपने भाई से पूछो ये कितने की है। कितने की है भाई? ये 800 की है। ये 800 रुपए की है। अरे रुको रुको रुको, कहाँ जा रहे हो? अपनी दुकान पे जा रहा हूँ मैं। दुकान पे जा रहे हो? हाँ, ये टॉय कहाँ से लेके आए हो? अपनी दुकान से। अपनी दुकान से लेके आए हो? हाँ आपकी दुकान है? हाँ दुकान पे से लेके आए हो? हाँ और भी टॉय होंगे आपकी दुकान पे तो। हाँ, बहुत तो है हम पे। बहुत टॉय है। हाँ ये ट्रक तो बहुत अच्छा है आपका। हाँ, इसका क्या काम करते हो इससे आप? हम मिट्टी डालते हैं इससे। मिट्टी डालते हो इससे? हाँ, चलो चलो मुझे भी ले चलो अपनी दुकान पे। आपकी दुकान कहाँ है? चलो दिखाते हैं। चलो चलो दिखाओ हमको आपकी दुकान कहाँ है। ये रही हमारी दुकान। ये है तुम्हारी दुकान? हाँ ये तो बहुत सारे खिलौने हैं यहाँ तो। ये तो बहुत सारे खिलौने हैं, बहुत अच्छे अच्छे खिलौने हैं। और ये कौन है? दुकानदार मेरा भाई। अच्छा आपका भाई है ये। हाँ, क्या आपको ठंड लग रही है? नहीं। तो ऐसे क्यों बैठे हो? ये आपके टॉय हैं? ये सारे खिलौने बेचते हो? हाँ, तो ये हमें भी दिखाओ ये टॉय कैसे कैसे हैं और कैसे चलते हैं। चलाकर दिखाओ और बताओ क्या क्या है, इसका क्या क्या काम होता है। इसमें जाती है मिट्टी। अच्छा मिट्टी जाती है। हाँ, ये क्या है? ये ट्रैक्टर। ये ट्रैक्टर है। हाँ ये तो बहुत अच्छा ट्रैक्टर है। इसे मिट्टी की ढोने का काम करते हैं। हाँ खेतों में चलता है ये ट्रैक्टर। हाँ, चलो ये चला के दिखाओ, ये चल रहा है। चला के दिखाओ इसको। ये तो बहुत अच्छा सही चल रहा है। तो सही है, चलो इसको घुमा के ले चलो अपनी दुकान पे। हमें और भी टॉय देखने हैं आपके अच्छे अच्छे। आपके पास कितने टॉय हैं और कैसे कैसे टॉय हैं, सारे दिखाओ हमको। और भी टॉय दिखाओ। ये इतने सारे टॉय रखे हैं आपके पास। और क्या है आपके पास? मिट्टी डालने की ट्रे। अच्छा ये जेसीबी है मिट्टी डालने वाली। हाँ केस से मिट्टी डालते हैं आगे से। हाँ अच्छा ये मिट्टी डालने का काम करती है। हाँ, ये तो चल भी रही है। ये तो बहुत अच्छा है। चलो इसको भी ले चलो वापस। अब हम देखेंगे, हम अपने हिसाब से हमको दिखाएंगे आप। मैं देखूंगा, मैं बताऊंगा आपको। ये टॉय चला के दिखाओ और ये कैसा है, ठीक है? हाँ, ये दिखाओ मुझे ये जीप, ये बड़ी वाली जीप दिखाओ। ये चलती है क्या? ये वाली। हाँ ये चलती है। हाँ, ये कितने रुपए की है? 500 रुपए की है ये 500 रुपए की है। हाँ ये तो बहुत अच्छी है। ये तो बड़ी है। हाँ ये तो बहुत बड़ी है। क्या इससे घूमने जाते हो? क्या करते हो आप इसका? हाँ, घूमने जाते हैं। घूमने जाते हो हाँ अपने भाई के साथ? हाँ, चलो इसको भी चलाकर देखो, ये चलती है क्या? ये तो बहुत अच्छी है। ये तो सही चल रही है आपकी। तो इसको दुकान पे ले चलो अपनी दुकान पे। ये तो बहुत अच्छी लगी मुझे आपकी जीप। बहुत अच्छी जीप है आपकी। इतनी सारी दुकान, आपके बहुत सारे टॉयज हैं। और क्या लेंगे अंकल? और क्या लूंगा? हाँ, ये ट्रक दिखाओ मुझे, ये बड़ा वाला ट्रक। ये वाला। हाँ ये ट्रक, ये तो बहुत बड़ा ट्रक है आपका। हाँ इसमें तो स्टीयरिंग भी है। हाँ इसमें सामान लोड करके जाता होगा। हाँ, सामान लोड होता है इससे? इसमें मोटरसाइकिल होती है। अच्छा इसमें मोटरसाइकिल रख के ले जाते हैं। हाँ, ये तो बहुत अच्छा है। बहुत कहाँ लोड होती है इसमें मोटरसाइकिल? फैक्ट्री पे। अच्छा फैक्ट्री में। हाँ इसमें तो जगह नहीं दिख रही, कहाँ रख के ले जाते हो? अच्छा इसके पीछे रख के ले जाते हो। हाँ, अच्छा ये तो बहुत सही है, ये तो बहुत अच्छा है। ये कितने का है? ये 500 रुपए का है। अच्छा ये 500 रुपए का है। हाँ, चलो ये तो ये भी सस्ता है और अच्छा भी है। चलो ये लेके चलो, चला के दिखाओ हमको ये कैसा चल रहा है। ये तो बहुत अच्छा चल रहा है। इसको ले चलो वापस दुकान पे। इसका तो टायर निकल गया, ये तो खराब टॉय, इसे हम नहीं लेंगे इसको। जोड़ देते हैं। अच्छा ये लग जाता है क्या? हाँ अच्छा यहाँ से निकल गया था। हाँ, अच्छा निकल जाता है। चलो ये तो बहुत अच्छा है, ले चलो चलो दुकान पे अपनी पे। और हमें और टॉय दिखाओ, और कौन कौन से कैसे कैसे टॉय हैं आपके पास। ये तो और बहुत हमारे पास सब टॉय है। बहुत टॉय है। हाँ, ये ट्रैक्टर दिखाओ, ये ट्रैक्टर कैसा है? ये वाला। ये वाला येलो कलर का ट्रैक्टर, ये ट्रैक्टर है आपका। हाँ, ये क्या काम करता है? ये मिट्टी भरता है, इसमें धान काटते हैं। अच्छा ये मिट्टी भर के ले जाते हैं इससे। हाँ, ये तो बहुत अच्छा है।
और ये कितने का है? ये 500 रुपए का है। 500 रुपए का है। हाँ, ये इतना महंगा क्यों है? इसकी क्वालिटी अच्छी है। अच्छा, क्वालिटी अच्छी है। हाँ, अच्छा, और इसे और भी क्या कर सकते हैं हम? सब कर ध्यान रखो, कुछ भी रखो, क्या? चीजें है पीछे। अच्छा, ये ट्रॉली भी है, डीजे भी है इसके अंदर। हाँ, फिर तो सही है 500 रुपए में। चलो इसको भी चला के दिखाओ हमको, ये चलता है क्या? ये तो बहुत अच्छा चल रहा है। ये तो बहुत अच्छा है, इसके अंदर तो ड्राइवर भी बैठा है। हाँ, यही काम करता है क्या खेतों में? हाँ, अच्छा, यही काम करता है। आप इसको भेज देते हो, हाँ, ये खुद धान काटता है खेतों में जाके। हाँ। ये तो बहुत अच्छा है, चलो लेके चलो इसको। ये तो बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। और दिखाओ, और क्या है आपके पास? और क्या है बताओ? ये दिखाओ, ये रेसिंग कार, ये वाली रेड कलर की। ये तो बहुत अच्छी लग रही है मुझे। ये तो बहुत अच्छी है। इसके टायर भी हैं, इसके तो 4-4 टायर हैं। हाँ, ये तो बहुत अच्छी है, ब्लैक कलर के। ये तो बहुत अच्छी लग रही है। ये कितने की है? ये 600 रुपए की है। ये 600 रुपए की है। हाँ, ये इतनी महंगी क्यों है? ये तो बहुत तेज भागती है, सबको हरा दक्षी है ये। हरा देती है सबको? हाँ, सबसे तेज भागती है। हाँ, क्या करते हो इसका? इसको हम दोनों भाई घूमने जाते हैं। घूमने जाते हो दोनों भाई? हाँ, कहाँ पे जाते हो? किधर भी चले जाते हैं, मुंबई दिल्ली ऐसे। ये कितने की है? ये 600 रुपए की है। ये 600 रुपए की है। हाँ, ये महंगी होनी चाहिए, अपने भाई से पूछ लो ये कितने की है। मुझे भाई महंगी। ये कितने की है? ये 1000 की। 1000 की है। इनको पता नहीं है, ये 1000 की बता रहे हैं। हाँ, 1000 की होगी, भाई को पता होगा। अच्छा, आपको नहीं पता? नहीं। वो तो मुझे लग ही रहा था, रेसिंग कार है तो महंगी तो होगी।